हेलो गाइस, वेलकम टू स्मॉल टेक पिजुस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ये एक हेयर ड्रायर है और ये नोवा कंपनी का है, आप देख सकते हो। तो क्या है, ये ख़राब हो गया है, ठीक है, ये चल नहीं रहा है। तो इसे कैसे ठीक कर सकते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। बेसिकली क्या होता है कि ये प्राइस इसका कम है और कुछ दिन बाद या फिर कुछ महीने बाद अगर ये बंद हो जाता है चलना, तो हम क्या करते हैं, इसे फेंक देते हैं। लेकिन दोस्तों, आप एक लास्ट ट्राई कर सकते हो या फिर करके देख सकते हो, क्या पता ये ठीक हो जाए। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे इस वीडियो में कि इस हेयर ड्रायर को कैसे हम ठीक करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो पूरा वीडियो ताकि आप समझ पाओ कि कैसे हम इसे ठीक किए बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेयर ड्रायर का यहाँ पे दो स्विच है। पहले में ये थोड़ा मतलब कि थोड़ा हवा निकलता है, दूसरे दबाने से ये फुल्ली जोश में आ जाता है और बालों को इधर से इधर कर देता है। जी दोस्तों, और यहाँ पे देख सकते हो इसका प्लग पॉइंट, 2 पिन का प्लग पॉइंट। तो ये ख़राब हो गया है, इसे कैसे ठीक करते हैं आज की वीडियो में हम देखेंगे। सो हे गाइस, आप देख रहे थे स्मॉल टेक पिजुस यूट्यूब चैनल, मैं हूँ पियुष। लेट्स बिगिन। ये गर्मी आपके इंजन की एफिशिएंसी के लिए हानिकारक है, इसीलिए ये जरूरी है कि आपके टैंक में